नमस्ते दोस्तों, ये मेरी नई चारकोल पेंटिंग है। बारिश में भीगती हुई मासूम बच्ची की मुस्कान। इस पेंटिंग को बनाते समय मैंने कोशिश की कि हर स्ट्रोक में मासूमियत और खुशी को उतार सकूं। बारिश की बूंदों के बीच बच्चों की ये हंसी सबसे सच्ची लगती है। ये सिर्फ पेंटिंग नहीं, एक एहसास है। छोटी छोटी खुशियां ही जिंदगी को बड़ा बनाती हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी पेंटिंग पसंद आई होगी। कृपया कमेंट करके बताइए। धन्यवाद, मिलते हैं अगली बार।